अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं पैरट के बारे में। इसमें पिंजरे वाला पैरट है, सेल ऑपरेटर है, और तो हम आपको चेक भी कराते हैं। तो ये पैरट है और इसको हम चला के भी दिखाएं आपको। तो ये ताली बजाने पे बजता है, पर जैसे हम ऑन करेंगे इसको ये वैसे भी बजेगा। ये देखें, ये दुम भी हिला रहे हैं, दोनों पर भी हिला रहे हैं हल्के हल्के, और ये चूं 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 कर रहे हैं। तो इसके प्राइस भी बिल्कुल रीज़नेबल हैं। जिस भाइयों को पसंद आए वो आ सकते हैं, व्हाट्सएप पर बात कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर होगा, और व्हाट्सएप पे आ जाएं। और जिसको शॉप पर आके लेना है शॉप पर भी आके ले सकते हैं। गरीब वाले भाई, वो ये हमारी शॉप है गुलिस्तान जौहर के अंदर, जौहर चुरंगी बसेरा मार्केट के अंदर, शॉप नंबर 6। तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी कर दें।